तो भाई बंदे का मन कर रहा है कट्टे का फटका खाने का, डबल कट्टे का, तो इसलिए उसने लिया डबल शॉटगन। तो अब इसको हम कट्टा दिखाएंगे कि कैसे चलाते हैं। इसको हम थोड़ा सिखा दें आज कि कट्टा कैसे चलाया जाता है। तो अभी इसको देंगे एक फटका पड़ा है, और रुक जाओ दूसरा भी देंगे, लेकिन ग्लूबल लगा लो ग्लूबल। तुमको बताते हैं हम, तुम बाहर तो आओ। और ये बंदा जी बाहर आ चुके हैं, इनको हम देंगे अभी फटका। आइए आइए। अरे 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 अरे, डैमेज। ओके ओके। साला स्काइलर मार रहा है, हमसे होशियारी। स्काइलर दिखा रहा है। भाई तुम भूल गए शायद कि हमारे पास भी